चरवाहे लड़के ने ये परीक्षण करने के लिए कि गोली कितनी दूर तक जा सकती है, अपनी बंदूक को पहाड़ से नीचे एक बड़ी बस की ओर निर्देशित किया। दुखद बात यह है कि विमान में सोई हुई महिला यात्रियों में से एक को गोली लग गई। पास में मौजूद पति या हल्ला मचाने पर वह करीब से निरीक्षण के लिए आया, लेकिन पाया कि सुसान का कंधा क्रिम्सन में भीगा हुआ था। वो शख्स चिल्लाकर ड्राइवर से गाड़ी रोकने के लिए कह रहा था। कार में सवार लोग इस डर से घबरा गए कि वे किसी आतंकवादी हमले की चपेट में आ गए हैं, लेकिन बाहर कोई हंगामा नहीं। रिचर्ड का इरादा अपनी पत्नी को अस्पताल लाने का था। हालांकि टूर गाइड ने उन्हें सूचित किया कि निकटतम अस्पताल 5 घंटे की ड्राइव दूर था। नतीजतन बस को यू टर्न लेना पड़ा और निकटतम गाँव की ओर जाना पड़ा। कठिन यात्रा के बाद उन्हें गाँव में एक नंगे पैर डॉक्टर मिला। रिचर्ड ने सुसान टाइली को गले लगाया और गाँव के डॉक्टर के घर की ओर दौड़ पड़ा। सुसान की जांच करने पर डॉक्टर ने गंभीर समाचार दिया कि उसकी कॉलरबोन में छेद हो गया है और अत्यधिक रक्त हानि से बचने के लिए उसे तत्काल सर्जरी की आवश्यकता है। एक घातक परिणाम में उसने फिर एक निष्फल काली लोहे की सुई निकाली।